है आपका आनंद टेक सॉल्यूशन में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सन डायरेक्ट की जो ओरिजिनल छतरी होती है उसको सेट करना सीखेंगे, किस प्रकार आप सेट कर सकते हो। तो दोस्तों इसकी फुल इंस्टॉलेशन आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों इसके अंदर ये पेच वगैरह आते हैं। दोस्तों ये होती है मान ले रोटेशन के लिए, मतलब ऊपर नीचे करने वाले नट। और दोस्तों ये होते हैं जैसे कि कहीं पे फिट करना हो दीवार वगैरह में। और दोस्तों ये दो नट है, ये उसमें लग जाएंगे, मतलब ये सेट करने के लिए होते हैं। जैसे कि इसके अंदर लगाने हैं तो यहाँ पे लग जाते हैं दोस्तों, ये यहाँ पे, ठीक है। और दोस्तों ये दो होते हैं इस स्टैंड के लिए, जो स्टैंड में इसके अंदर ये फिट करेंगे। और दोस्तों उस वाले के लिए ये इस जैसे कि इसके अंदर ये लग जाता है, ये लग जाता है इसके अंदर। और दोस्तों इन पातियों के लिए ये लग जाता है। और ये अपने सारे पेज है। तो दोस्तों देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो को पूरा देखें।